हेलो गाइस, माय नेम इज़ शिवम और आप देख रहे हैं शिवम टेक ओपिनियंस। तो आज इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ कि कैसे आप एक वाटर डैमेज कीबोर्ड को पॉसिबली घर पर ही रिपेयर कर सकते हैं। सो ज़्यादा टाइम ना बर्बाद करते हुए लेट्स गेट स्ट्रेट इन द वीडियो और देखते हैं कि कैसे कीबोर्ड रिपेयर कर सकते हैं घर पर ही। तो आजकल ज़्यादातर कीबोर्ड स्पिल प्रूफ आ रहे हैं और लोगों के अंदर यही मिसकंसेप्शन है कि पानी जब उनके कीबोर्ड पे गिर जाता है, स्पिल हो जाता है, तो स्पिल प्रूफ क्या है कि अगर थोड़ा बहुत पानी है तो कीबोर्ड के अंदर होल्स होंगे, माइक्रो होल्स, जिससे वो पानी नीचे ड्रेन हो जाएगा। पर कई लोग क्या करते हैं कि पानी गिरने के बाद उसको क्लीन भी नहीं करते हैं, जिसके कारण उनका स्पिल प्रूफ कीबोर्ड ही ख़राब हो जाता है, क्योंकि उनको स्पिल प्रूफ कीबोर्ड लगता है कि वो वाटर प्रूफ कीबोर्ड है। iPhone 7 या S8 नहीं है जो वाटर प्रूफ होगा पानी के अंदर, वो भी सिर्फ 30 मिनट्स तक ही होते हैं फ़ोन्स भी। ये कीबोर्ड भी ख़राब हो जाते हैं। तो जो ये मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ ये आपको काम करेगा, मतलब ये 100% काम करेगा, आई एम श्योर। बट ये तभी काम करेगा अगर आपका कीबोर्ड वाटर डैमेज हुआ है और वर्क कर रहा है अभी भी। ये नहीं कि वर्क करना बंद हो गया, अगर वर्क कर रहा है, लाइक अल्फ़ाबेट्स आपने ए दबाया तो डी दब रहा है, वो गलत हो रहा है, या अपने आप ही कुछ भी रैंडम अल्फ़ाबेट्स टाइप कर रहा है, तब ये मेथड काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है आप लोगों के लिए। तो इस कीबोर्ड रिपेयर के लिए आपको जो टूल्स रिक्वायर्ड होंगे वो होगा सिर्फ एक स्क्रू ड्राइवर, जो भी वैसे फ़िलिप्स स्क्रू ड्राइवर, पर जो भी स्क्रू ड्राइवर है, जब आपका कीबोर्ड खोला, कई कीबोर्ड्स में अलग अलग स्क्रूज भी होते हैं, तो आप उस टाइप के अपना स्क्रू ड्राइवर यूज़ कर सकते हैं कीबोर्ड को खोलने के लिए। और उसके बाद आपको चाहिए एक हेयर ड्रायर, और कोशिश कीजिएगा हेयर ड्रायर जितना छोटा हो पाए उतना अच्छा रहेगा आपके लिए। बड़े साइज़ का क्या है, कंपोनेंट को डैमेज कर सकता है। सो अनफॉर्चुनेटली अगर कीबोर्ड डैमेज हो गया तो फिर कहीं के नहीं रहेंगे हम लोग। तो ट्राई टू यूज़ हेयर ड्रायर एज स्मॉल एज इट पॉसिबल। तो कीबोर्ड जब भी भीगता है और आपका काम होना बंद हो जाता है कि कीबोर्ड गलत इनपुट्स ले रहा है, तो यूजुअली होता क्या है, लाइक आपने स्पेस बार दबाया तो स्पेस बार की जगह ऐड दब रहा है, बैक बटन दबाया, बैक स्पेस बटन दबाया तो उस पर कुछ और बटन दब रहा है। तो इस सब में होता क्या है, आपके कीबोर्ड की जो मेम्ब्रेन है, मेम्ब्रेन कीबोर्ड होता है जनरिक, तो उसमें आपका नीचे एक शीट होता है, थिन लेयर, जिसके ऊपर कमांड्स होती हैं, वो पीसीबी शीट्स होती हैं, और उसके ऊपर मेम्ब्रेन्स होती हैं जिससे आपका इनपुट लेता है। तो उस शीट और मेम्ब्रेन के बीच में जब पानी आ जाता है तो आपने से कोई एक एस दबाया तो कांटेक्ट बनने पे वो इलेक्ट्रिकली सर्किट एक्टिवेट होता है, और एक्टिवेट होने के बाद अगर वहाँ से पानी दूसरी जगह पे, तो शॉर्ट होने के कारण धमाका तो नहीं होगा, ऑफकोर्स ये ट्रांसफार्मर नहीं है, बट ये जो होता है फिर आपकी गलत इनपुट कमांड हो जाती है। उसमें नोटपैड में या कहीं पे भी आप टाइप कर रहे हैं तो वहाँ पे गलत इनपुट कमांड ये ले लेता है। तो इसको रिपेयर करने का एक बहुत ही ज़्यादा सिंपल मेथड है और बहुत ही क्विक सा मेथड है। आपको मुश्किल से 10 से 15 मिनट लगेंगे और आपका कीबोर्ड वापस ज़िंदा हो जाएगा। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि कीबोर्ड लेना है और जितना पानी आप झाड़ के उसको निकाल सकते हैं, या जितना पानी आपने एक जगह कीबोर्ड रखा हुआ है जितना वैसे ही निकाल सकते हैं बिना खोले, उतना निकाल लीजिए। उसके बाद स्क्रू ड्राइवर से कीबोर्ड खोल लीजिए, और कीबोर्ड खोलने के बाद आपको दिखेगी मेम्ब्रेन, और कीज़ निकालने की कोई इशू नहीं है, पर फिर भी एक फ़ोटो कीज़ की ज़रूर रखिए इन इमरजेंसी केस, क्योंकि इमरजेंसी केस का मतलब ये नहीं कुछ हॉस्पिटल का एडमिट हुआ है। इमरजेंसी केस अगर कीज़ निकल गई तो कौन सी कीज़ कहाँ पे है और एग्जैक्ट आपके कीबोर्ड के हिसाब से, लेआउट के हिसाब से, तो फ़ोटो खींच के रख लीजिए। ये टॉप प्रायोरिटी की सजेशन होगी। और उसके बाद आपको दिखेगा कि वहाँ पे पानी हो सकता है, मोस्ट लाइकली वहाँ पे पानी ही होगा, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है कि यहाँ पे पानी है इस कीबोर्ड के अंदर। तो अब क्या करना है, आपने हेयर ड्रायर लेना है, उसको लोएस्ट पॉसिबल सेटिंग्स पे ब्लो करना है, और एक जगह पे ब्लोअर टिका के नहीं रखना है, पूरे एरिया में ब्लो करना है, और इंश्योर करना है कि वो ड्राई है। और इंश्योर करने का कि वो ड्राई है, एक माइक्रोफाइबर क्लॉथ रिकमेंड करूँगा कि एक बार आप उससे वाइप कर दें। माइक्रोफाइबर क्लॉथ ही यूज़ कीजिएगा, नहीं तो दूसरे कंटेमिनेंट्स भी हो सकते हैं उसके अंदर दूसरे टाइप के क्लॉथ में। तो माइक्रोफाइबर क्लॉथ इज़ हाईली रिकमेंडेड। और उसके बाद आप कीबोर्ड को वापस से बंद कर दीजिए, एंड मोस्ट प्रोबेबली आपका कीबोर्ड वापस आ जाएगा टू लाइफ। एंड अगर आपका कहने का जब आप ट्राई करेंगे, शायद ये आपका कीबोर्ड रिपेयर हो जाए और ये वीडियो आपके थोड़े काम आए। सो आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो, एंड तब तक के लिए बाय तो नहीं, हर दिन ही आता हूँ मैं। तो सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल एंड लाइक दिस वीडियो। शेयर करना ना करना आपके ऊपर है, लाइक कर दो यार प्लीज़, लाइक्स का भूखा हूँ मैं, इंस्टाग्राम पे भी नहीं मिलते। इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम से याद आया, और फेसबुक पेज को आप मेरे को फॉलो कीजिए, फेसबुक पेज को लाइक कर दीजिए और इंस्टाग्राम को फॉलो कर दीजिए। एंड आई विल सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो।